أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى وقال الله جل وعلا في موضع آخر وليس الذكر كالأنثى برادران اسلام ہر قسم کی تعریف اللہ رب العالمین کے لیے اور درود و سلام ہو تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام پر خصوصاً نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ و مقدسہ پر اور بے شمار رحمتوں کا نزول ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل و اولاد اور امت محمدیہ کے افراد پر. آج کے اس پروگرام میں جو مسجد سمیہ اور بنگلورو دروس کے باہمی تعاون سے چل رہا ہے اس میں جس موضوع کے تحت مجھے خطاب کرنے کے لیے کہا گیا وہ موضوع ہے عورت نے ترقی کے نام پر کیا پایا اور کیا کھویا. ایسی صورت میں اللہ اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات اس سلسلے میں کیا ہیں, عورت کا مقام و مرتبہ اسلام میں کیا ہے اور عورت کا مقام و مرتبہ غیروں میں کیا ہے, انشاءاللہ العزیز کچھ باتیں کتاب و سنت کی روشنی میں رکھی جائیں گی. اللہ رب العالمین نے سورہ نجم کے اندر یہ پیغام دیا وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنثَى. اللہ رب العالمین نے مرد و عورت دونوں کے جوڑوں کو پیدا کیا, یہ اللہ رب العالمین نے تخلیق کی مرد اور عورت دونوں کو. دوسری جگہ رب العالمین نے تعلیم دی وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنثَى, مرد جو ہے وہ عورت کی طرح ہے, عورت جو ہے وہ مرد کی طرح نہیں ہو سکتے. یہ اللہ رب العالمین کا ایک پیغام ہے اور اسی پیغام کی روشنی میں رب العالمین نے مزید تعلیمات دیتے ہوئے پیغام دیا الرِّجَالُ قَوَّامُونَ عَلَى النِّسَاءِ, مرد جو ہیں یہ عورتوں پر حاکم ہیں, نگراں ہیں. بما فضل اللہ بعضهم على بعض, اللہ رب العالمین نے ان میں سے بعض کو بعض پر فضیلت عطا کی ہے. دوسری جگہ رب العالمین نے تعلیم دی ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض, کہ اے لوگوں تم اس چیز کی خواہش نہ کرو جس کے باعث اللہ رب العالمین نے تم میں سے آپس میں ایک دوسرے کو فضیلت دے رکھی ہے. للرجال نصیب مما اکتسبوا وللنساء نصیب مما اکتسبن, مردوں کے لیے وہ ہے جو انہوں نے کمایا اور عورتوں کے لیے وہ ہے جو انہوں نے کمایا. واسألوا اللہ من فضلی, اے لوگو تم اللہ رب العالمین سے اس کے فضل کا سوال کیا کرو. ان اللہ کان بکل شیء علیما, بے شک اللہ رب العالمین تمام چیزوں کو بخوبی جاننے والا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا گیا کہ تخلیق کے اندر دونوں برابر ہیں لیکن ان میں سے ایک دوسرے کو اللہ رب العالمین نے فضیلت دے رکھی ہے. مرد کو ایک ناحیے سے فضیلت حاصل ہے اور عورتوں کو ایک ناحیے سے فضیلت حاصل ہے, یہ اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا. ایسی صورت میں ہمیں یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ اسلام میں عورت کا مقام کیا ہے, تاکہ دوسری بات جو ترقی کے نام پر لوگ انجام دیتے ہیں اسے سمجھنے میں آسانی ہو. پہلی چیز یہ ہے کہ اسلام میں عورتیں جو ہیں ایک ماں کی حیثیت رکھتی ہیں,
बेटी की हैसियत से है, बीवी की हैसियत से है, बहन की हैसियत से है। ये औरतें अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से हमें और आपको एक नेमत के तौर पे, एक निशानी के तौर पे अता की गई हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने माँ के मकाम और मर्तबे का तस्करा करते हुए इरशाद फरमाया, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا कि अल्लाह तबारक व तआला ने फैसला किया कि सिर्फ रब्बुल आलमीन ही की इबादत की जाए, रब की इबादत में किसी और को शरीक ना ठहराया जाए और वालदैन के साथ हुस्न सलूक किया जाए। ये अल्लाह तबारक व तआला ने तालीम दी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ के सिलसिले में क्या पैगाम दिया, आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि अल्लाह के नबी ने फरमाया, मैं सो रहा था, मैंने जन्नत में देखा एक शख्स को कुरान पढ़ते हुए जिनका नाम हारिसा बिन नुमान था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये वो शख्स है जो अपने वालदेन की खिदमत किया करता था, ये वो शख्स है जो अपने माँ के साथ हुस्न सलूक किया करता था। तीन मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जुमला इरशाद फरमाया, कज़ाकल बिर, ये नेकी और हुस्न सलूक की वजह से है कि आप दुनिया में हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत में देखा हारिसा बिन नुमान को कि वो कुरान पढ़ रहे हैं। सुभान अल्लाह, ये माँ का मकाम और मर्तबा है। अगर हम और आप माँ के मकाम और मर्तबे को समझ रहे हैं तो ऐसी सूरत में अल्लाह और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की रोशनी में उनकी इज्जत और कद्र करने की जरूरत है। ऐसी सूरत में एक वाकया झुरैश का है कि वो हालत नमाज में थे, उनकी माँ आई पुकार रही है, वो सोचते हैं माँ की आवाज का जवाब दूं या नमाज में मशगूल रहूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम की रोशनी में हालत नमाज में अगर माँ आके पुकार रही है तो माँ की आवाज का जवाब दिया जाए और नमाज को छोड़ दिया जाए। ये हमें और आपको दीन इस्लाम तालीम देता है, लेकिन आज गैरों की तालीम की वजह से हम अपनी तालीम को भूल बैठे हैं। तो ये माँ का मकाम और मर्तबा है। दूसरा, बेटी का मकाम और मर्तबा शरीयत इस्लामिया ने जो बयान किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स को दो बेटियां अता की गईं या तीन बेटियां अता की गईं और वो उनके साथ बेहतर सलूक करता है और अच्छे से उनकी तालीम और तरबियत का इंतजाम करता है तो ये अल्लाह के नबी ने फरमाया उन्हें जन्नत में ले जाने का जरिया और सबब होंगे। साथ में अल्लाह के नबी ने फरमाया, मैं और वो जन्नत में ऐसे होंगे, आपने अपनी दो उंगलियों को मिलाया और इशारे से उम्मत के अफराद को समझाया कि बेटी ये उम्मत के अंदर बोझ नहीं है, इंसानियत में बोझ नहीं है। जबकि जमाने जाहिलियत के अंदर उसे एक बोझ तसव्वुर किया जाता था, यहां तक कि लोग इज्जत बचाने की खातिर उन्हें जिंदा दफन कर दिया करते थे। अल्लाह तबारक व तआला ने इस रस्म को मिटाया और उम्मत के अफराद को यह तालीम दिया कि बेटी का एक मकाम एक मरतबा हुआ करता है। नबी आखिरुज़्ज़मा अलैहिस्सलाम ने दूसरी जगह इरशाद फरमाया कि ये बेटियां उन्हें जन्नत में ले जाने का जरिया और सबब बनेंगे, इसलिए इंसान को चाहिए कि बेटियों के मकाम और मर्तबे को पहचाने और उन्हें अपने ऊपर बोझ तसव्वुर ना करें। तीसरा मकाम बीवी का है। अल्लाह तबारक व तआला ने बीवियों के सिलसिले में पैगाम दिया, मिन आयाति ही अन खलक लकुम मिन अनफुसिकुम अज़्वाजन लितस्कुनू इलैहा, कि अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें तुम्हारे लिए पैदा किया और उनसे तुम्हारा जोड़ा बनाया, वजह क्या, ताकि तुम आपस में एक दूसरे से सुकून हासिल करो। हमारे सुकून के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने औरतों को पैदा किया, तो औरतें ये बोझ नहीं हो सकती हैं। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की रोशनी में पता चलता है कि तीन चीजें ये इंसान की खुशबख्ती की अलामत हुआ करती हैं, उन्हीं में से एक है अल मरअतु सालिहा, नेक बीवी जो होती है ये इंसान की खुशबख्ती की अलामत हुआ करती है कि इंसान मुआशरे में अच्छा तसव्वुर किया जाने लगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम दिया, जिस शख्स को रब्बुल आलमीन ने नेक बीवी अता फरमाई है तो अल्लाह ने उसके आधे दीन पर उसकी मदद की है और फिर आधे दीन पर उसे अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरना चाहिए। ये अल्लाह के नबी ने तालीम देते हुए फरमाया, खैरुकुम खैरुकुम लिअहलिही
वाना खैरुकुम लि अहली, कि ऐ लोगों तुम में सबसे बेहतर वो है जो अपनी बीवी के लिए बेहतर हो और मैं अपनी बीवी के लिए बहुत ही बेहतर हूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी आंखों की ठंडक दो चीजों से, एक नमाज से है और दूसरे सालेह बीवी के जरिए से दी गई है। ये अल्लाह के नबी की तालीम, यानी बीवियां जो हैं ये आंखों की ठंडक हैं, इन्हें बोझ तसव्वुर करना ये शरीयत इस्लामिया में बहुत ही बड़ा जुर्म है। इसके बाद चौथा मकाम जो आता है वो बहन का है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जिस शख्स की दो बहनें या तीन बहनें हैं और उन्होंने उसकी बेहतर तौर से परवरिश की है तो ऐसी सूरत में ये बहनें उन्हें जहन्नम से बचाएंगी और जन्नत में ले जाने का जरिया और सबब होंगी। तो ये इस्लाम के अंदर औरतों को एक मकाम दिया गया। अब इसके बिलमुकाबिल मगरबी तहजीब है जिसके यहां औरतों की इज्जत का कोई तस्वुर मौजूद नहीं है। यहां तक कि यूरोप के अंदर औरतों को जहन्नम में जाने का जरिया और सबब जाना जाने लगा और औरतों को मकाम हासिल नहीं हुआ जो शरीयत इस्लामिया में मुसलमान औरतों को दिया गया। उनके यहां तलाक औरत नहीं ले सकती थी, वरासत में उनका कोई हक नहीं था, मिल्कियत उनके हाथ में नहीं थी। यहां तक कि कहने वालों ने कहा कि अगर औरत के पास तुम जाओ तो अपना कोड़ा अपने साथ ले जाओ ताकि अगर कोई वो हरकत करे तो तुम इसके जरिए से उनकी पिटाई कर दो। यहां तक कि यूरोप के अंदर यह मसला पेश आया कि 70,000 औरतों को जादूगरनी कह करके कत्ल कर दिया गया। और यही नहीं बल्कि यूनिवर्सिटी के अंदर भी औरत को जादूगरनी कह करके सरेआम नंगा कर दिया गया। अगर कोई मर्द किसी औरत को सरे बाजार नंगा करता उसे कत्ल कर देता, कोई उसे पूछने वाला नहीं था कि क्यों तुम इसे कत्ल कर रहे हो। अब जाहिर सी बात है जहां का मुआशरा ऐसा हो, जहां के लोग ऐसे हो, उनके यहां आजादी निस्वा की बात उठेगी, हुकूक निस्वा की बात उठेगी, औरतों की तरक्की की बात उठेगी। लेकिन जब इस्लाम का माना आता है तो ऐसी सूरत में इस्लाम हमें और आपको औरत के मकाम और मर्तबे को पहचानने की तालीम देता है कि हमारे नजदीक औरत का मकाम और मर्तबा क्या है। यही वजह ये औरत मुस्लिम मुल्कों से नहीं उठी, ये आवाज जो उठती है ये यूरोप से उठती है। ये मगरबी तहजीब मानने वाले जो हैं जिनके हम और आप गुण गाते हैं उनकी तरफ से ये आवाजें उठने लगती हैं। सबसे पहले ये आवाज जो उठी है वो 1789 के अंदर फ्रांस से उठी। 1789 के अंदर फ्रांस से आवाज उठती है जब वहां पर उलूम फनून बढ़ने लगते हैं और जमहूरियत का निजाम कायम होता है, लोग गांव के बजाय शहरों की तरफ आना शुरू कर देते हैं, महंगाई का दौर होने लगता है, तो सिर्फ मर्द घर के अखराजात को पूरा नहीं कर सकता था, जिस बिना पर औरतों को भी उनका हाथ बटाना पड़ा। अब यहां औरतें अपनी सलाहियत को निखारने के लिए, अपने आप को मुआशरे में साबित करने के लिए एक मौका पाती हैं। उस मौके से उन्होंने बहुत ज्यादा फायदा उठाया और फिर वो मर्द के शाना बशाना चलने लगी, काम में उनके हाथ बटाने लगी। ऐसी सूरत में तनख्वाह का मसला आता है कि किसे कितनी तनख्वाह दी जाए, तो मर्द उतना काम करता है औरत से कई गुना ज्यादा तनख्वाह पाता है और औरत उतना काम करने के बाद कम तनख्वाह हासिल कर रही थी। अब नतीजा क्या होता है, दो चीजें यहां पर सामने आती हैं। पहली चीज ये होती है कि मर्दों की बालादस्ती वहां पर कायम होती है। दूसरी चीज ये होती है कि औरत जो है वो हालत हमल में हो उसे छुट्टी लेनी पड़ेगी और उसे हमल के बाद उसे छुट्टी लेनी पड़ेगी और फिर बच्चों के दूध पिलाने का मसला आएगा। ऐसी सूरत में वो जब जाब को जाएंगी, काम को जाएंगी, तो उनके लिए दुश्वारियां होंगी। कंपनियों ने उन्हें इजाजत नहीं दी कि वो अपने बच्चों को लेकर के आए और फिर वो काम करें, बल्कि इनके लिए अब ये फिक्र का सबब बना कि अब हमें क्या करना चाहिए। तो उन्होंने चाइल्ड केयर सेंटर को कायम किया कि जहां पर वो अपने बच्चों को रख दें और दाया वहां उनकी निगरानी करें। ऐसी सूरत में जो आवाज उठती है उनमें से आप समझें कि एक औरत ने आवाज उठाई इस बात के लिए, फिर वही औरत दूसरे औरत को दाया के तौर पर रखती है जिस आवाज के अंदर कोई दम
नजर नहीं आना चाहिए, लेकिन ये चीज होती जाती है और औरत आवाज उठाती है औरत की आजादी के लिए, लेकिन वो औरत तरक्की की राह में रुकावट खुद बन रही है कि दूसरे को फिर उसी काम के अंदर मुबतला कर दे रही है। उसके बाद औरत ये कश्वे मास से जब नजात हासिल करना चाहती है तो उसे नजात नहीं मिलती, बल्कि अब मसला ये पेश आया कि जब हमारी तनख्वाह कम है, मर्द कोई जुर्म करता है उनकी सजाएं कम है, औरत कोई जुर्म करती है उनकी सजाएं ज्यादा हैं, तो हमें और आपको क्या करना चाहिए। इसकी वजह से औरतों की तरफ से एक आवाज उठती है, वो आवाज क्या होती है कि पार्लियामेंट में हमारी नुमाइंदगी मिलनी चाहिए। जब हम पार्लियामेंट में आ जाएंगे, हमें नुमाइंदगी हासिल हो जाएगी, तो ऐसी सूरत में हम मर्दों के शाना बशाना चलेंगे और मर्द को जो चीजें हासिल हैं वही हमें भी हासिल हो जाएंगी। ये आवाज उठती रही उठती रही, यहां तक कि 1792 के अंदर पार्लियामेंट में इस चीज को पास करा लिया गया कि औरत भी पार्लियामेंट में इलेक्शन जीत करके जा सकती है, जबकि 1792 से पहले ये तस्वूर नहीं था। अब ये आवाज उठने के बाद एक दूसरी आवाज उठने लगती है फैमिली प्लानिंग की, जो 1848 के अंदर यह आवाज उठती है और यह भी बिल भी पास कर लिया जाता है कि औरत जो है ये फैमिली प्लानिंग कर सकती है, अगर वो बच्चा जनना चाहेगी तो जन सकती है, हमल को साबित कराना चाहेगी तो कर सकती है। इतनी बात ही पर इक्तफा नहीं हुआ, अब औरतों ने मजीद मुतालबात करने शुरू कर दिए। उनका एक मुतालबा ये हुआ कि हमें वोट का भी हक दिया जाए, औरतों को वोट का हक हासिल नहीं था, अब उनका ये मुतालबा हुआ हमें वोट का भी हक दिया जाए। ये हक भी उन्हें दे दिया गया उनकी कोशिशों के नतीजे में, जिस वजह से अमेरिका में 1920 के अंदर वोट देने का हक औरत को दिया गया, ब्रिटानिया में 1918 के अंदर यह हक औरतों को दिया गया, स्विट्जरलैंड में 1917 के अंदर यह हक औरतों को दिया गया, ऐसे ही फ्रांस में 1946 के अंदर यह हक औरत को दिया गया, यूएनए में यह हक औरत को 1952 के अंदर दिया गया कि औरत भी वोट डाल सकती है। उसके बाद मुख्तलिफ ममालिक के अंदर ये चीजें परवान चढ़ने लगी। साथ ही साथ अब औरतों ने एक बड़ी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया 1995 के अंदर बीजिंग की सरजमीन पर, जहां पर 200 से जायद मुल्कों ने शिरकत की और उन्हीं में से 50,000 से जायद लोग शरीक हुए और उन लोगों ने चंद कानून चंद बिलें पास की जिसके अंदर इंतहाई बेतुका चीजों को दाखिल किया गया जिसका शरीयत इस्लामिया से कोई ताल्लुक नहीं है। उनमें से चंद चीजें कि असेंबलियों और दिगर मुंतखब इदारों में औरतों को 50% हक दिया जाए, दूसरा मुलाजमत में मर्द और औरत दोनों को बराबर का हक दिया जाए 50-50%, जहां भी औरत काम करना चाहे उनके लिए ये चीज होनी चाहिए कि मर्दों के मुकाबले में वो बराबर रहें, तीसरी चीज बच्चे पैदा करने का हक ये औरत को हासिल हो। मतलब क्या है कि औरत अगर चाहे कि बच्चा पैदा करना तो कर सकती है, अगर नहीं चाहती तो नहीं करेगी, शौहर इस पर उसे मजबूर नहीं कर सकता है। फिर उसके बाद उन्होंने इस काते हमल की इजाजत चाही, ये भी उन्हें मिल गई कि औरत अगर अपने हमल को गिराना चाहे तो वो गिरा सकती है। जिस्म फरोशी के कानून को उन्होंने लागू करना चाहा वो भी इन्हें मिल गया, यहां तक कि हम जिंस परस्ती का कानून भी ये पास हो गया। इस तरह औरतों ने अपनी कोशिशों के नतीजे में इन चीजों को हासिल किया, और जब ये चीजें तरक्की के नाम पर की जाने लगी तो औरतें मार्केट में आने लगी और उनके कपड़े जो नीचे तक होने चाहिए थे ऊपर होने लगे, और जब भी किसी मुआशरे के अंदर बुराइयां जन्म लेती हैं तो उसमें सबसे पहली चीज औरतों के जिस्म से कपड़े उतार दिए जाते हैं। जब शैतान ने आदम व हव्वा अलैहिमुस्सलाम को बहकाया तो ऐसी सूरत में सबसे पहली चीज जो उनके लिए रूनमा हुई उनका लिबास उनके जिस्म से निकल गया और वो जन्नत के पत्तों से अपनी शर्मगाहों को ढांपने लगे। तो सबसे पहली चीज ये पेश आती है, जब इंसान बुराइयां करता, शैतान ने पहले शिर्क की दावत नहीं दी,
बल्कि शैतान ने पहले उन्हें कपड़े उतारने की दावत दी, और इस चीज के अंदर जब इंसान माशियत का शिकार हुआ तो कपड़े उनके जिस्म से निकल गए। आज हम देखते हैं जगह जगह, किसी मॉल में जाएं आपको औरतें नजर आती हैं, एयर होस्टेस हैं औरतें हैं, यहां तक कि जिस भी जगह जाएं औरतें आपको नाचती हुई डांस करती हुई नजर आती हैं। यह सिर्फ नतीजा है इस बात का कि औरतों ने तरक्की के नाम पर एक काम किया, लेकिन तरक्की तो कुछ नहीं हुई, तनज्जुली होती गई और औरत निगाहों के अंदर गिरने लगी। यहां तक कि आप एक रुपए का शैंपू लेते हैं वहां भी नंगी औरतों की तस्वीरें नजर आती हैं। औरतों को मुआशरे ने नीचे गिराया, ऊपर नहीं उठाया। शरीयत इस्लामिया है कि वो औरत को मकाम दिया, मर्तबा दिया, लेकिन आज जो लोग अल्लाह और उसके रसूल की बात को बयान करते हैं उन्हीं को लोग कहते हैं ये नए दौर के अंदर जी रहे हैं। ये पुराने दौर की बातें छोड़िए, ये नया दौर है, ऐसी चीजों को अपनाइए। लेकिन इस नए दौर को मानने की वजह से बहुत सारी चीजें हमें और आपको ऐसी करनी पड़ती हैं कि घर वालियों को नंगा करना पड़ता है, बाजारों की रौनक बनाना पड़ता है, जबकि शरीयत इस्लामिया ने हमें और आपको ये तालीम नहीं दी। जो इन लोगों ने कवानीन बनाए और पास किए, इससे जो नताइज अखज़ किए जाते हैं, जो रिजल्ट सामने आता है, उनमें सबसे पहली चीज यह है कि खानदान का निजाम जो है वो दरहम बरहम हो जाता है। एक मां से, बहन से, बेटी से, बेटे से, बाप से एक खानदान बनता है। अब ऐसी सूरत में जब औरत काम को जाने लगी, मर्द काम को जाने लगा, अब यहां घर का माहौल यह होता है कि बच्चे की निगहदाश्त करने वाला कोई नहीं होता, इसे मां का प्यार नहीं मिलता है। एक खानदानी निजाम जो होना चाहिए वह निजाम नहीं मिलता है। ऐसी सूरत में वहां से बेहयाइयां और बुराइयां जन्म लेती हैं कि औरत आजाद है, मर्द आजाद है, ये किसी के साथ घूमे किसी के साथ घूमे, कोई सवाल करने वाला नहीं, कोई पूछने वाला नहीं। तो सबसे पहले खानदान का निजाम ये दरहम बरहम हो जाता है। दूसरी चीज, जिंसी बेराह रवि शुरू हो जाती है। जब इंसान को यह आजादी मिल चुकी कि हम कोई भी गलत काम करें हमारे ऊपर जबर नहीं किया जाएगा, हमें सताया नहीं जाएगा, तो यहां से ही जिंसी बेराह रवि शुरू हो जाती है कि एक दूसरे से इख्तलात होता है। और वहां पर चाहे मखलूत तालीम का मसला हो या बाजारों और मार्केटों के अंदर एक दूसरे से मिलने का मसला हो, यहां पर इंसान शरीयत इस्लामिया को छोड़ बैठता है। जबकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत के अफराद को यह तालीम दी कि औरतें घर के अंदर रहें, मर्द उनकी किफालत की जिम्मेदारी उठाता है, लेकिन औरत जब खुद बाजार में जाती है तो ऐसी सूरत में शरीयत इस्लामिया छूटती है और वहीं से बेहयाइयां जन्म लेना शुरू कर देती हैं। इसका नतीजा एक ये आता है कि नाजायज औलाद की कसरत होने लगती है। लोग शादी के बजाय बॉयफ्रेंड को तरजीह देने लगते हैं और फिर उन्हीं के साथ अपनी जिंदगी को गुजारने लगते हैं, नाजायज औलाद पैदा होने लगती है। यही वजह है कि यूरोप के अंदर अगर देखा जाए तो 50% से ज्यादा नाजायज औलाद का हुआ करता है। क्यों? इसलिए उनके यहां कोई निजाम नहीं, शादी का जो निजाम होना चाहिए वो नहीं, बल्कि निजाम क्या है, बॉयफ्रेंड का, ये किसी के साथ घूमे वो किसी के साथ घूमे, आज कोई है कल कोई और हो जाएगा। इस निजाम की वजह से नाजायज औलाद की कसरत होने लगी। नाजायज औलाद की कसरत की बिना पर वहां पर सेंटर बनाए गए जहां पर इन जैसे बच्चों को रखा जाने लगा और ये तादाद बढ़ने लगी। ये है तरक्की के नाम पर जो चीजें की जाती हैं उसके अंदर तनज्जुली, तलाक की कसरत होने लगी। चंद लोग जो हैं वो शादी ब्याह करते हैं, लेकिन कोई निगाह में आ गई तो ऐसी सूरत में छूट गई, दूसरी आ गई। ये चीजें राइज होने लगी जो तरक्की की राह में रुकावट भी हैं और शरीयत इस्लामिया से दूरी का नतीजा भी हैं। फिर बच्चों में खुदकुशी के रुझान आम होने लगे। वजह क्या बनी कि मां का प्यार नहीं मिला, बाप का प्यार नहीं मिला। कायनात के अंदर मां और बाप से ज्यादा कोई किसी को प्यार नहीं दे सकता। मां की गोद जो है ये पहली बच्चे की
तरबियत गाह है। अब इस तरबियत गाह से बच्चा दूर हो गया, बाप की शफकत से बच्चा दूर हो गया, तो नतीजा क्या निकलता है, बच्चे भी खुदकुशी करने पर मजबूर हो जाते हैं, क्योंकि उनके डिप्रेशन को कम करने वाला कोई मिलता नहीं है। बच्चा गमजदा है, फिक्रमंद है, अपने हालात को लोगों के सामने पेश नहीं कर सकता, नतीजा यही होता है कि वो खुदकुशी का शिकार हो जाता है। माजूर बूढ़े जो हैं, जो बच्चों की मोहताज हैं कि मजबूरी के वक्त बुढ़ापे के आलम में बच्चे उन्हें सहारा दें, अब सहारा देने वाला कोई बाकी नहीं रहा, नतीजा ये होता है कि ओल्ड हाउस बनाया गया और वहीं पर बाप को मुंतकिल कर दिया गया, मां को मुंतकिल कर दिया गया, ओल्ड हाउस की नजर हो गए, साल में एक दो मर्तबा जाकर के मिल लिए। ऐसी सूरत में नतीजा क्या निकलता है, ये जो फैमिली प्लानिंग तरक्की के नाम पे चीजें हो रही हैं ये बेकार होती हैं, क्योंकि जब निजाम दरहम बरहम हो जाए, कोई किसी का पुरसाने हाल ना हो, यहां तक कि बेटा बाप के लिए सहारा ना बने, उसके हालात को जानने वाला ना बने, तो फिर ऐसी तरक्की का फायदा कुछ भी नहीं हो सकता। शरीयत इस्लामिया ने तो बाप को कहा कि ये जन्नत के बीच का हिस्सा है, जन्नत के बीच का हिस्सा है, ये शरीयत इस्लामिया ने तालीम दी। और मां बाप की खुशी, ये अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन की खुशी में है, मां बाप खुश अल्लाह खुश, मां बाप नाराज अल्लाह नाराज हो जाता है, यहां तो पूरा माहौल ही बेकार कर दिया गया कि वो बूढ़े मां बाप जो हमारे मदद के मोहताज थे, आज हमने उन्हें ओल्ड हाउस में मुंतकिल कर दिया, जिस बिना पर बहुत सारी खराबियां लाजिम आने लगी। ऐसे ही ये मुआशरा जो चंद लोगों से मिलकर के बनता है, ये मुआशरा बिगाड़ का शिकार होने लगा और हर एक इंसान अपनी मनमानी चीजों को अंजाम देने लगा, जिस वजह से मजहब को और सियासत को अलग अलग ढांचों में बांट दिया गया कि मजहब अलग है, सियासत अलग है। उलमा को इसमें बोलने की जरूरत नहीं है, पादरियों को इसमें बोलने की जरूरत नहीं है, बल्कि यहां पर दोनों चीजें अलग कर दी गई। जबकि इसी उलमा की वजह से खिलाफत का कयाम होता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को इमामत के जगह पे खड़ा किया और यही इमामत उनके लिए खिलाफत का, बादशाहत का ये दरवाजा खोलती है कि लोगों का इत्तेफाक होता है, जिस शख्स को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन का इमाम बनाया है, हम उसे दुनिया का भी इमाम बनाएंगे। ये इतना बड़ा मकामो मर्तबा है कि लोगों ने इसे छोड़ दिया। मगरबी तहजीब को अपनाने की वजह से मुसलमानों ने उन्हीं के नक्शे कदम पर चलना शुरू कर दिया, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह तालीम दी, ये पैगाम दिया कि तुम अपने से पहले के नक्शे कदम पर चलोगे, यहां तक कि बालिश्त बालिश्त चलोगे, और अगर वो किसी सुराख के अंदर घुसे हैं तुम भी उसके अंदर दाखिल हो जाओगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबे किराम ने पूछा, क्या इसे यहूद और नसारा मुराद हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर कौन? यहूदियों की यही कोशिश, यही साजिश है। वलन तर्दा अनकल यहूद वलन नसारा हत्ता तत्तबिया मिल्लतहुम, कि यहूद और नसारा तुमसे खुश हो ही नहीं सकते जब तक कि तुम उनकी मिल्लत के पैरोकार ना बन जाओ। जैसा वो चाहते हैं वैसा हमें ले जाना चाहते हैं, जिस बेहूदगी के वह दावत देते हैं उसी पर हमें खड़ा करना चाहते हैं। जैसे उनकी औरतें मार्केट में आना शुरू हुई, वैसे ही मुसलमान औरतों को मार्केट में लाना चाहते हैं। जैसे वो चलना चाहते हैं उसी नक्शे कदम पर हमें ले जाना चाहते हैं। आज मुसलमानों ने भी इसे तरक्की का लोबादा दे दिया कि यही चीजें तरक्की है, इसके अलावा जो है वो तनज़ुली है, जबकि हमें सोचने की जरूरत है, हमें अपने मकाम को पहचानने की जरूरत है। जब ये चीजें हम और आप करते हैं तो ऐसी सूरत में हमारे लिए खैर के दरवाजे खुलते हैं, जब ये चीजें हम छोड़ देते हैं तो फिर मगरिब हमारे ऊपर गालिब आता है और उन्हीं की बोली में बोलियां हम मिलाना शुरू कर देते हैं। इसलिए हमें पहचानने की जरूरत है कि औरत ने क्या पाया, क्या खोया,
जब औरत ने अपनी इज्जत को नीलाम किया तो ऐसी सूरत में तरक्की कुछ भी नहीं हुई। अपने जिस्म को बेचा, ये तरक्की नहीं हुई। हम जिंस परस्ती का रिवाज हुआ, ये तरक्की नहीं हुई, बल्कि ये तमाम चीजें अल्लाह रब्बुल आलमीन के आजाब को दावत देने वाली हुई। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन के आजाब से हमें और आपको बचने की जरूरत है, और इस बात को जहन में बैठाने की जरूरत है। जो सूरज हमें हर रोज ये खबर देता है कि मगरिब में जाओगे तो डूब जाओगे, ये सूरज की तरफ से रोज इशारे मिलते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन को उनकी तहजीब पसंद नहीं, जिस वजह से खाने काबा भी मशरिक में हुआ मगरिब में नहीं हुआ। बैतुल मुकद्दस जो है मशरिक में है मगरिब में नहीं। वो ऐसी तहजीबें अख्तियार किए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को भी वो तहजीब पसंद नहीं, और उस तहजीब को अपनाने की वजह से बेशुमार बुराइयों ने जन्म लिया, जिसे लोग तरक्की का नाम देते हैं। जबकि हमने क्या पाया, क्या खोया, खुद गौर व फिक्र करने की जरूरत है। फअतबिरु या उलिल अबसार व मा तौफीकी इल्ला बिल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे, आपको और तमाम मुसलमानों को किताब व सुन्नत की तालीमात को अख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए। जो मगरिब की चीज़ें हमारी ख्वातीन के अंदर आ चुकी हैं और तरक्की के नाम पे उसे अंजाम दी जा रही हैं, जबकि वो तनज़ुली का जरिया और सबब हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उन तमाम तरीक़ों से मुझे, आपको, हमारे घर वाले की, आपके घर वालों को अल्लाह रब्बुल आलमीन महफूज रखे, और जब तक जिंदा रखे शरीयत इस्लामिया को अपनाने और शरीयत इस्लामिया की तालीमात के मुआफिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।